हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ अहमद हुसैन। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और उम्मीद ये भी करता हूँ कि आप लोग जो है मुझे भूले नहीं होंगे, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया। वीडियोस जो है बहुत ही कम आ रही हैं, हफ़्ते में एक आ रही है। पहले जो है हफ़्ते में 2 वीडियोस कोशिश करता था कि अपलोड कर दूं, लेकिन अभी जो है वो कुछ मसरूफियात की वजह से जो है शिकार पे नहीं जा पा रहा हूँ, जिसकी वजह से जो है वो वीडियोस नहीं बन रही हैं। तो आज जो है वीडियो में जो अपलोड कर रहा हूँ ये फ़िशिंग की वीडियो है, लेकिन इसमें ख़ास बात ये है कि जो कि मैंने काम जो स्टार्ट किया था कराची फ़िशिंग पे, कि जो आने वाले जो यूथ हैं, जो आने वाली जनरेशन है, वो जो है फ़िशिंग सीखे, फ़िशिंग करे। वो आज जो है वो अल्लाह का शुक्र है, जो हमारा जो गोल था वो पूरा हो रहा है। तो आज की वीडियो में जो है आपको मुजम्मिल भाई दिखेंगे, और मुजम्मिल भाई जो है वो पूरी टीम को जो है वो इरफान भाई और उनके दोस्त जो हैं वो उनके साथ मौजूद हैं, और जो कि पहली दफ़ा जो है वो बोट के ऊपर शिकार पे गए मैंग्रोव्स के अंदर रेहरी गोट से, और मुजम्मिल भाई उनको लीड कर रहे हैं। तो मुजम्मिल भाई जो है वो भी जो है मुझे यूट्यूब के थ्रू जो है उनसे मेरा रब्ता हुआ, और जो है उन्होंने जो है वो मेरे साथ फ़िशिंग स्टार्ट करी। अब जो है वो माशाल्लाह से जो है वो भी अब जो है वो ट्रिप्स करवा रहे हैं नए लड़कों को, और मज़ीद जो है वो इस तरह से जो है वो प्रोडक्शन जो है वो एंगलर्स की, शिकारियों की जो है वो हो रही है। तो अल्लाह का शुक्र है कि जो है वो कराची फ़िशिंग का जो एक जो गोल था, जो हमने जो है वो एक जो सोचा था कि नए लड़के जो है वो फ़िशिंग करेंगे, और जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो भी जो आने वाली जनरेशन है वो बहुत से जो है वो ऐसे काम जो ख़राब काम हैं, बुरे काम हैं, उससे बहुत अच्छी है फ़िशिंग, तो वो कर रहे हैं। तो अल्लाह का शुक्र है। तो फिर चलें आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगी। तो आज की जो वीडियो की थोड़ी सी जो मुझे मिस्टेक्स लगी वो ये थी कि जो लड़के हैं वो थोड़े से एक्साइटेड ज़्यादा थे, और जो है वो खड़े होकर फ़िशिंग कर रहे थे। खड़े होकर फ़िशिंग नहीं करना। फ़िशिंग का सबसे पहला रूल ये है कि आपको रिलैक्स रहना है, मछली लग जाए उसके बाद भी रिलैक्स रहना है, तो फिर ही आपको जो है वो कामयाबी मिलती है। सेकंड ये कि मैंने देखा वीडियोस में कि आप लोग जो है वो लंगड़ी की डोर इस्तेमाल कर रहे हो, नीचे वेट है, ऊपर कांटे हैं, लेकिन मैंग्रोव्स में जब भी आप जाएँ तो ऊपर आपको पट्टी वज़न, गोली वज़न, फ्री वेट वज़न वाली लाइन इस्तेमाल करनी है। इसके अलावा लंगड़ी लाइन इस्तेमाल नहीं करनी, और अपने हुक्स का जो है वो साइज़ थोड़ा बड़ा रखें ताकि मछली का साइज़ भी अच्छा है, और चारा भी ज़्यादा लगाएं ताकि उस पर जो है वो थोड़ी सी बड़ी मछली स्ट्राइक करे आके। तो फिर उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगेगी और आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो चलें फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो भाई क्या सीन है आज का? सीन ये है कि भाई आज का ट्रिप हमारा है मैंग्रोव्स का। रेहरी गोट हम लोग आए हुए हैं। अहमद भाई किसी मसरूफियत की वजह से नहीं आ सके हैं, तो इंशाल्लाह ट्रिप पे जा रहे हैं। लाश हमारी वो कड़ी हुई है, नाकवे का इंतज़ार है, तो इंशाल्लाह भी चलते हैं ट्रिप पे। स्टार्ट करते हैं, लाश पे बैठते हैं, फिर आगे की रिपोर्ट आपको देते हैं। देखते क्या लगा। ये आज हमारे इरफान भाई को पहली स्ट्राइक हुई है, इनकी जिंदगी का पहला शिकार। क्या निकाला है ना, ओ जबरदस्त। तो इरफान भाई कैसा लग रहा है आपको? पहली जिंदगी की पहली मछली आपकी, बहुत जबरदस्त। छोटे छोटे स्ट्राइक हो रहे हैं, क्या निकला है? ओ बेहतरीन बेहतरीन भाई, बेहतरीन बेहतरीन, माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त। बहुत बड़ी स्ट्राइक हुई है, कुछ बड़ा दाना लगेगा। जबरदस्त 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 भाई, जबरदस्त। साइज चेक करे, साइज चेक करे भाई।
देखें भाई मुजम्मिल भाई को क्या लगा है। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहतरीन हो गया भाई, बेहतरीन हो गया माशाल्लाह। आई जी भाई मुजम्मिल भाई क्या लगा है। बड़ी स्ट्राइक है वो, बड़ा ही ज्यादा माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखो भाईजान, ये देखिए सुनहरी है। देखते में क्या लगी है बहुत देर के बाद, और ये इनका पहला एक्सपीरियंस। अच्छा लगा ये। दाल तो बहुत अच्छी हुई है, बड़ी चाल लगी और जबरदस्त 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 जबरदस्त, बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन। ये अम्मी जी इरफान भाई को लग गई। देखते हैं क्या आया है। और जबरदस्त, वाह भाई वाह, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त, बेहतरीन।